अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ 11 साल हो गए मेरे को। शुरुआत ऐसे किया कि मैं जॉब करता था पहले शवरमा पे जॉब करते करते एकदम याद आया कि अपना किया जाए। फिर सलीम सेंटर चूज़ किया और लगा दिया शवरमे का। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन। 11 साल से अभी तक यहाँ ही शवरमा लगा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नौमान। जो A1 चिकन शवरमा की जानिब से हम लाएँ आपके पास शवरमा, जो हमारे पास